अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों। ये देखें कि हमने यहाँ पे लाहौर में ये तोते जो हैं ये हमारे पालतू हैं और ये सारे जो हैं हमारे घर के ही पले हुए हैं। और ये मेरे भाई हैं यहाँ पे, इनका नाम खुरम नुमान है। और हम दोनों जो हैं इन तोतों को देखभाल करते हैं। और ये जो है ना सारे 36 ब्रीड हमारे पास है। ये मेरे भाई थे, इनका नाम खुरम नुमान है, ये मेरे साथ हैं। ये देखें सारे हमारे पास एक से एक अच्छे से अच्छी ब्रीड है। और ये बिल्कुल भी मार्केट के हैं ही नहीं, ये सारे जो से तोते हमारे अपने पालतू हैं। ये देखें ये चिड़िया हैं, ये देखिए ये हमारे पास एक पेयर ये है, बाकी जो ये देखें ये हमारा पेयर है। और ये पेयर है हमारे पास, एक पेयर ये हमने रखे हैं। यानी बहुत ही अच्छी अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग इनकी निगरानी कर रहे हैं, क्योंकि ये भी एक अल्लाह की मखलूक है और ये दुआएं देते हैं। ये वीडियो दिखाने का आपका मकसद ये है कि इतनी गर्मी है कि आप लोग भी जो है ना इन अल्लाह की छोटी छोटी मखलूक की खिदमत करें। तो पानी वगैरह कुछ हो वो आप रख दिया करें बाहर, ताकि ये चूहे वगैरह तोते वगैरह हैं इनको पानी मिल सके। क्योंकि आजकल तो आपको पता ही है कि पानी इंसानों को नहीं मिलता। तो ये भी एक खिदमत है, खिदमत खल्क है। तो यकीन करिए कि ये बहुत ज़्यादा दुआएं देते हैं। ये देखिए बहुत ही खूबसूरत है माशाल्लाह। यानी हम लोगों ने इनकी स्पेशल फूड वगैरह का सबका इंतज़ाम यहाँ पे अपने तौर पे किया है। और ये बहुत ही तकरीबन अच्छे लगते हैं और बच्चे भी पसंद करते हैं।